नमस्कार। मैं कल्याण सिंह, न्यूरोथेरेपिस्ट। आज आपको खांसी ठीक करने का तरीका बताऊंगा। सूखी खांसी हो, चाहे बहुत पुरानी खांसी हो, चाहे कुकर खांसी हो, चाहे कोई भी प्रकार की खांसी हो, खांसी जो आप ठीक कर सकते हो अपने आप भी और किसी दूसरे से भी पॉइंट लेके। मैं खुद आपको पॉइंट बताऊंगा। ये मेरे कान का बायां हिस्सा है, ये मेरे कान का दायां हिस्सा है। तो आपको करना क्या है, एक अंगुली से पहले कान के बाएं हिस्से पर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 बार दिया। उसके बाद में दाएं हिस्से पर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 बार दिया और 1 मिनट का गैप दिया। 10 बार देने के बाद 1 मिनट का गैप दिया। 1 मिनट के गैप के बाद में फिर बाएं हिस्से पर, कान के बाएं हिस्से पर 30 बार देना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 और ऐसे ही दाहिनी तरफ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30। इतना देने के बाद 1 मिनट का फिर गैप देना है। 1 मिनट का पूरा गैप और 1 मिनट का गैप देने के बाद में फिर वापस 10 बार देना है। बायां हिस्सा है, इसमें 10 बार देना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस इतना 10 30 और 10 ये कम्युनिकेशन आपको करना है। 1 मिनट का गैप देगी। इतना देने से ही आपकी कोई भी खांसी हो वो ठीक हो जाएगी। ये हो सकता है दिन में 2 बार 4 बार आपको देना पड़े। नमस्कार। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी और आपको इससे फ़ायदा मिलेगा। धन्यवाद।